एक हरे भरे जंगल में एक छोटी नदी के किनारे एक बड़ा पेड़ था। उस पेड़ पर एक तोता रहता था। उसके चमकदार लाल और हरे पंख सूरज की रोशनी में चमकते थे। उसी पेड़ के नीचे फूलों के बीच एक रंगबिरंगी तितली रहती थी। एक सुबह तितली नदी के पास पानी पीने आई। जैसे ही वह फूल की पंखुड़ियों पर बैठी, उसका पैर फिसल गया और वह पानी में गिर पड़ी। छोटी तितली लहरों में बहने लगी और घबराकर बोली, बचा। बियर आवाज सुनी तो वह तुरंत उठकर पेड़ की डाल से एक बड़ा पत्ता तोड़ लाया और उसे नदी में तितली के पास गिरा दिया। तितली तेजी से उस पत्ते पर चढ़ गई और किनारे पर पहुंच गई। तितली ने राहत की सांस ली और मुस्कुराकर बोली,